हेलो दोस्तों, हम हैं आज लखनऊ के ब्यूटीफुल मेट्रो स्टेशन हजरतगंज में। तो आज हम आपको दिखाएंगे लैपटॉप की सबसे सस्ती और अच्छी शॉप, जहां पे रिफर्बिश लैपटॉप, सेल, रिपेयर एंड लैपटॉप एक्सेसरीज मिल जाएगी। मेट्रो स्टेशन से हमारी शॉप सिर्फ 100 मीटर की दूरी पर है। मेट्रो स्टेशन के गेट नंबर 2 से बाहर निकलते ही राइट साइड पे है हलवासिया कोर्ट और सामने LIC बिल्डिंग। रोड क्रॉस करते ही सामने आपको दिख जाएगी फरीदी बिल्डिंग। और हम आ गए हैं अपनी लोकेशन पे। फरीदी बिल्डिंग के बेसमेंट में आते ही राइट साइड पे है हमारी शॉप, जो कि है लैपटॉप ट्रेडर्स के नाम से।